Hi there, students. After a long time, we are here again. Due to coronavirus, the whole country is locked down, so we cannot have a regular classes. But we have to find out the alternative source. With the help of our school's authority, we are going to represent online classes with the help of this next. So we are representing the classes through online. So first of all, let us come to the first unit of this class 12 book, that is unit 1, electrostatics. In this electrostatics, we are going to study about electric charges, conservation of charge, Coulomb's law, force between two point charges, forces between multiple charges, superposition principle, and continuous charge distribution. It is a very interesting topic. For the beginning of the session, first let us discuss what is electrostatics. Electrostatics is the branch of physics which we deal about the electric charges at rest. So simply we can write it is the study of electric charges at rest. So what are the applications of this electrostatics which we are using in day-to-day life? First of all, we will discuss one by one. First one is in electrostatic loudspeaker. और आपको पता है electrostatic loudspeaker का मतलब क्या है? So आपके घर पे जो mobile use किया, radio, television उसके अंदर में जो loudspeaker use किया, उसके अंदर में भी electrostatic का principle इस्तेमाल किया. Second one is in electrostatic spraying of paints and powder coating. आपने भी देखा होगा गाड़ी के अंदर में paint ये पेन और पाउडर कोटिंग ये सब किसके प्रिंसिपल है इट इज बेस्ड ऑन इलेक्ट्रोस्टैटिक थर्ड इन फ्लाई एज कलेक्शन इन चिमनीज कभी कभी आपने देखा होगा ब्रिक फील्ड में बड़े बड़े चिमनीज के अंदर में जो सफाई करने के लिए उसको भी इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रिंसिपल इस्तेमाल करते फोर्थ इन ए जेरोक्स कॉपिंग मशीन आजकल जो फोटो कॉपी मशीन है उसके अंदर में भी इलेक्ट्रोस्टैटिक का प्रिंसिपल इस्तेमाल Fifth, in the design of a cathode ray tube used in TV and radar. जो पुराना टाइम में जो यूज किया टीवी और ये रेडार उसके अंदर भी इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रिंसिपल का इस्तेमाल करता है सो नाउ लेट अस कम टू द न्यू टॉपिक दैट इज इलेक्ट्रिक चार्ज इलेक्ट्रिक चार्ज का मतलब क्या है व्हाट इज इलेक्ट्रिक चार्ज इट इज द इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी ऑफ एलिमेंट्री पार्टिकल्स ऑफ मैटर which gives rise to electric force between various objects. इसका मतलब क्या है? Electric charge का मतलब क्या है? हर body का एक अंदर का property है. Every body has different types of charges. तो उसके कारण से दो body के बीच में force of attraction और maybe force of repulsion create करता है. It is a scalar quantity because it has only magnitude but no direction. Its SI unit is coulomb, represented by the symbol. You have to be noted down this point. Note me, pehla point, a proton has positive charge plus E. Iska matlab kya hai? Proton ka charge, positive charge hai, represented by plus E. And an electron has a negative charge minus E, represented by minus E. Where E is equal to 1.6 into 10 to the power minus 19 coulomb. So, if you discuss clearly, in the case of electric charge, there are two types of charges are there. One is positive charge and one is negative charge. So, now let us come to the next topic that is electrostatic induction. Electrostatic induction matlab kya hai? Electrostatic induction is the phenomenon of temporary electrification of a conductor in which opposite charges appear at its closer end and similar charges appear at its farther end in the presence of a nearby charged body. इसका मतलब क्या है? एक body के अंदर में temporary charge आ जाएगा, कुछ time के बाद gap हो जाएगा. So now let me explain this one. Suppose if a positive charge body, that is a glass rod, is placed near a uncharged conductor.
जब एक अनचार्ज कंडक्टर को एक पॉजिटिव चार्ज बॉडी के पास रखने के बाद जो बॉडी जो पॉजिटिव चार्ज के नजदीक में है वो नेगेटिव चार्ज क्रिएट हो जाएगा, उसके अंदर में जो पॉजिटिव चार्ज है क्या होगा, लाइक चार्जर रिपेल ईच अदर, तो पॉजिटिव चार्ज तो क्या होगा दूर चले जाएगा। जो पॉजिटिव चार्ज के नजदीक में ए पॉइंट में क्या क्रिएट करेगा, नेगेटिव चार्ज, और बी पॉइंट में पॉजिटिव चार्ज, इसको कहते हैं इलेक्ट्रोस्टेटिक इंडक्शन। देन आफ्टर रिमूविंग देन द बॉडी विल बी न्यूट्रलाइज। सो नाउ लेट अस कम टू द नेक्स्ट टॉपिक इज क्वांटाइजेशन ऑफ इलेक्ट्रिक चार्ज। द क्वांटाइजेशन ऑफ इलेक्ट्रिक चार्ज मीन्स दैट द टोटल चार्ज क्यू ऑफ ए बॉडी इज ऑलवेज एन इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ ए बेसिक क्वांटम ऑफ चार्ज ई व्हिच इज द चार्ज ऑन एन इलेक्ट्रॉन। लेट मी रिपीट अगेन, द क्वांटाइजेशन ऑफ इलेक्ट्रिक चार्ज मीन्स दैट द टोटल चार्ज क्यू ऑफ ए बॉडी इज ऑलवेज एन इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ ए बेसिक क्वांटम ऑफ चार्ज ई व्हिच इज द बेसिक चार्ज ऑन एन इलेक्ट्रॉन, दैट इज क्यू इक्वल टू एन ई, वेयर एन इज द इंटीजर 0, प्लस माइनस 1, प्लस माइनस 2 एंड सो ऑन। इसका मतलब क्या है, एक बॉडी और दूसरे बॉडी को चार्ज करने के बाद देयर विल बी सम ट्रांसफर ऑफ चार्जेस, दैट इज इलेक्ट्रॉन विल ट्रांसफर। तो एक बॉडी से दूसरे बॉडी में कितना चार्ज ट्रांसफर किया उस टाइम ये कंसेप्ट को यूज करेगा, दैट इज क्यू इक्वल टू एन ई। नेक्स्ट, द बेसिक कॉज ऑफ क्वांटाइजेशन ऑफ इलेक्ट्रिक चार्ज इज दैट ड्यूरिंग रबिंग ओनली एन इंटीग्रल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कैन बी ट्रांसफर फ्रॉम वन बॉडी टू अनदर। इसका मतलब क्या है, बेसिक कॉज ऑफ क्वांटाइजेशन ने क्या कहा, जब कोई भी दो बॉडी को रफ करने के बाद, जब चार्ज ट्रांसफर करने के बाद जितना नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर करेगा वो इस कंसेप्ट से लिया जाएगा, दैट इज क्यू इक्वल टू एन ई। अगेन इस नोट पॉइंट को आपको नोट करना है। नेक्स्ट इज इलेक्ट्रिक चार्ज हैज थ्री प्रॉपर्टीज। इलेक्ट्रिक चार्ज के अंदर में तीन प्रॉपर्टी है। द फर्स्ट वन इज एडिटिविटी, मींस एक सिस्टम के अंदर में देयर आर थ्री चार्जेस आ गया, तो टोटल चार्ज कैसे निकालोगे, Q इज इक्वल टू Q1 प्लस Q2 प्लस Q3, मींस एडिटिविटी इन नेचर रहेगा। नेक्स्ट इज क्वांटाइजेशन, क्वांटाइजेशन तो अभी हमने डिस्कस किया। थर्ड कंजर्वेशन, कंजर्वेशन का मतलब क्या है, चार्ज कैन नाइदर बी क्रिएटेड नॉर बी डिस्ट्रॉयड, इट कैन बी ट्रांसफॉर्म वन बॉडी टू अनदर बॉडी बट चार्ज विल रिमेन सेम नेचर। द नेक्स्ट पॉइंट इज मास ट्रांसफर ड्यूरिंग चार्जिंग इज इक्वल टू एम ई इंटू एन, वायर एन इज प्योर इंटीजर, मीन्स चार्ज का भी कुछ मास है, इलेक्ट्रॉन का भी मास है, दैट इज 9.1 इंटू 10^-31 kg। एक बॉडी से दूसरे बॉडी में आपने इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर करने के बाद दूसरे बॉडी के अंदर में मास भर जाएगा, तो कितना मास ट्रांसफर किया, देन वी हैव टू यूज दिस फॉर्मूला।